ये सरकार बढ़ते ही भूमि अधिग्रहण अध्यादेश लेके आई। इस देश का किसान लड़ा, अध्यादेश पास नहीं कर पाए, फिर काले कानून लेके आए। 1 साल से ज्यादा समय तक इस देश का पूरा किसान लड़ता रहा, आखिर में कानून वापस लेने पड़े। लेकिन 9 अगस्त 2021 को ये लिख के दिया था इस देश की सरकार ने कि उनको हम MSP देंगे। जितने झूठे मुकदमे सरकार ने मान लिया कि किसान की ये आंदोलन सच था। जिस दिन नामों से इस तरफ बैठे हुए लोगों ने, इनके नेताओं ने किसानों के किन किन ये आतंकवादी हैं, ये माओवादी हैं, लेकिन आखिर कानून वापस लेने पड़े और ये लिख के दिया। आप कहें तो सभापति महोदय मैं टेबल कर सकता हूं, वो झूठे मुकदमे वापस लेंगे। जो 700 से ज्यादा किसान शहीद हुए हैं उनको पैकेज देंगे। आज तक एक को भी पैकेज नहीं दिया। केंद्र सरकार, दिल्ली की पुलिस ने जो झूठे मुकदमे दर्ज किए थे, एक मुकदमा आज तक वापस नहीं लिया।